नमस्कार दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं वीवो का V9 मोबाइल, जिसमें फुल डालना है। तो मैंने सोचा इसमें एक वीडियो बना दूँ, इसमें अपने सब्सक्राइबर को भी दिखा दूँ कि फुल किस प्रकार से डलता है। तो आप लोग ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। अगर कोई डाउट है अपने मोबाइल से रिलेटेड मैं कमेंट में ज़रूर बताएँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको उसका सॉल्यूशन बताएँगे। तब तक लिए आप लोग देख लें मैं किस प्रकार से फुल डाल रहा हूँ। बाकी वीडियो कंटिन्यू चलती रहेगी। मैंने वॉइस ओवर की है तो इसमें मेरी आवाज़ फास्ट है। बाकी आप लोग देखें सबसे आसान तरीका फुल डालने का, मैं किस प्रकार से फुल डाल रहा हूँ। आप लोग भी सीखें। सिर्फ इसी वीडियो से आप लोग फुल डालना सीख सकते हो, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, अगर आप दिमाग लगाओगे तो। बाकी फिर मर्जी है आपकी, आप कोई और वीडियो भी देख सकते हैं। अगर आपको सही मिस्त्री बनना है तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। तो देखो वीडियो, अब वीडियो में कोई गलती हुई हो तो हमें ज़रूर बताएं।